कासिम रजाल आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ तो देख पा रहे होंगे रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 है दोस्तों, और इसमें प्रॉब्लम आ चुका है, गाड़ी हीटिंग का प्रॉब्लम। इंजन जो है हमारा हीट हो जाता है, ओवर हीट हो जाता है दोस्तों, और इसको जो है सर्विसिंग करके भी लाया गया है। इंजन मतलब रनिंग करने के बाद हीट हो जाता है, हीटिंग प्रॉब्लम है। तो इसको हम क्या करेंगे, इसको चेक करेंगे सबसे पहला प्रॉब्लम कहाँ से है, क्योंकि इसका पूरा सर्विसिंग करने के बाद भी इसका प्रॉब्लम नहीं गया, और इसका आयल भी पलटी किया गया होगा, इसका फ़िल्टर विल्टर भी चेंज होगा। तो दोस्तों ये सारा काम होने के बाद भी इसका प्रॉब्लम है, गाड़ी ओवर हीट करता है। तो क्या प्रॉब्लम है वो हम आपको बताएंगे। तो इसका इंजन में थोड़ा सा नॉइज़ भी है, थोड़ा सा हल्का हल्का आवाज़ भी करता है। तो यहाँ पर हम आपको गाड़ी स्टार्ट करके साउंड को सुनाएंगे। तो चाबी हमारा ऑन हो चुका है यहाँ पर, और यहाँ पर मारेंगे स्टार्ट। गाड़ी स्टार्ट है हमारा, सुन पा रहे हैं। यहाँ पर हल्का साउंड सुनने में आ रहा होगा आपको। दोस्तों इस तरह से इसका इशू है, और गाड़ी जो है एकदम हीट हो जाता है दोस्तों। 2-3 किलोमीटर चलने के बाद ये ओवर हीट एकदम हो जाता है। तो दोस्तों इसको ऑफ करते हैं। तो इस तरह का प्रॉब्लम है, एकदम छोटा सा दिक्कत है इसके अंदर, और हमारा भाई लोग बहुत ज़्यादा परेशान है, इसका प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, आरएच कवर को, ये कवर जो है इसको हम ओपन करें। इस कवर को हम ओपन करेंगे। ओपन करने से पहले जो है इसका आयल को हम गिरा लेंगे, मोबिल को। तो मोबिल गिराने के लिए साइड हम आएंगे यहाँ पर। तो दोस्तों इसका मोबिल गिराने के लिए 3 बोल्ट को ओपन करना पड़ता है, तब जाके हमारा पूरा तरह से ओपन हो जाता है। तो हम फिलहाल क्या करेंगे, यहाँ पर 19 नंबर जो इस जगह पे है हमारा नट दिख पा रहा होगा, 19 नंबर नट है। एक ही नट बोल्ट को जो हम इसको ओपन करेंगे यहाँ पर। फिर इसमें से जो निकलेगा हमारा निकल जाएगा। उसके बाद हम ढक्कन को ओपन करेंगे। तो यहाँ से हम इसको ओपन करके मोबिल को गिराते हैं इस तरह से। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको, इस तरह से मोबिल हमारा निकल जाएगा सारा। यहाँ पर देख पा रहा होगा मोबिल हमारा निकल रहा है, तो ऊपर तरह से। तो दोस्तों इसको मोबिल को इसलिए निकाल ले रहे हैं कि हमारा ढक्कन खुलेगा तो हमारा आयल जो है इधर उधर से गिरेगा, तो आधा आयल हमारा बर्बाद हो जाएगा। तो ये हमारा आयल गिर चुका है, और हम इस ढक्कन को ओपन करेंगे। इतना सारा बोल्ट है, सारा को ओपन करते हैं, किक भी ओपन करते हैं। और आपको लाइव बताएंगे दोस्तों इसमें दिक्कत क्या है, वो हम आपको बताने वाले हैं। छोटा सा प्रॉब्लम है, और हमारा भाई लोग बहुत ज़्यादा परेशान है। तो इसका जो है ओरिंग का इशू है, ओरिंग जो है हमारा बैठ गया है पूरा तरह से, और हमारा जो है प्रेशर पूरा बन नहीं पाता है। तो इस तरह से इशू हो जाता है कभी कभी कोई बाइक में। तो हमारा भाई लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो इसको समझना पड़ता है दोस्त, गाड़ी सिर्फ हीटिंग का इशू कर रहा है, और कोई तरह का इशू नहीं है। थोड़ा सा साउंड है, क्योंकि आयल जो है हमारा प्रॉपर तरह से नहीं चढ़ता, जितना चाहिए उसको उतना नहीं मिल पाता है, इस तरह से साउंड करता है। तो इस ढक्कन को हम बाहर ले लेते हैं। तो ढक्कन को निकालने से पहले जो पाइप है इसको भी हम अटैच यहाँ से हटा देंगे इस तरह से, और आपको लाइव बताएंगे। इसमें हमारा ओरिंग भी है, सारा कुछ है, क्योंकि ओरिंग नहीं रहता हमारा गाड़ी बैठ जाता। उसको इस तरह से इसको आराम आराम से निकालेंगे। बाहर आ जाएगा इस तरह से, आपको लाइव बताएंगे। देख पा रहे हैं ये हमारा आवाज़ निकल चुका है। ये हमारा यहाँ पर तो ये ओरिंग है दोस्तों, इस ओरिंग को हम बाहर लेंगे और आपको बताएंगे। देख पा रहे हैं पूरा तरह से चिपक गया है। ये इस जगह पे हमारा काम करता है, इस पैनल है जो देख पा रहे हैं यहाँ पर। तो ये ओरिंग इस जगह पे अटैच रहता है। तो दोस्तों ये ओरिंग अगर बैठ जाता है, बैठने के बाद जो यहाँ से थोड़ा बहुत एयर अगर लेता है, तो हमारा आयल का प्रेशर जो है लो हो जाता है। आयल तो चढ़ता है प्रॉपर, पर लो हो जाता है। इसमें थोड़ा सा साउंड का भी इशू हो गया था, और प्लस हीटिंग बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो दोस्तों आपको बता देते हैं, इस तरह का प्रॉब्लम जब आता है तो इसको प्रॉपर चेक करें। यहाँ पर जो है ओरिंग हमारा, ये देख पा रहे हैं, ये ओरिंग है।
ये पूरा तरह से चिपक गया इसके अंदर, क्योंकि आराम से निकल जाता है दोस्त। हमारा निकालने में इतना दिक्कत नहीं होना चाहिए, ये प्रॉपर तरह से निकल जाता है। इस ओरिंग को हम इस तरह से निकाल लेंगे। देख पा रहे हैं पूरा चिपक चुका है और इसके वजह से हमारा इस तरह से प्रॉब्लम आ रहा है। तो यहाँ पर लाइव बता रहे हैं आपको, इस तरह से दिक्कत आ जाता है गाड़ी के अंदर, तो हमारा भाई लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। ये ओरिंग आराम के साथ निकलता है दोस्तों, इतना दिक्कत से निकल रहा है। तो यहाँ पर आपको बता दें, ये वाला ओरिंग है, देख पा रहे हैं। ये पूरा तरह से यहाँ पर दिख पा रहा है, चिपक चुका है, बैठ चुका है हमारा ओरिंग। और ये प्रॉपर तरह से दोस्तों हमारा काम नहीं कर रहा है। यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको प्रॉपर तरह से ये हमारा बैठ चुका है। इसका हिस्सा जो है एकदम राउंड होना चाहिए इस तरह से, और इसी वजह से हमारा गाड़ी हीट हो रहा है। और हीटिंग में प्रॉब्लम हो गया दोस्तों, तो हमारा इंजन जो है बैठने में टाइम नहीं लगता है। मोबिल कम चढ़ने के बाद गाड़ी हीट होता है, हीट होने के बाद सीज मारने का पूरा चांस रहता है। तो दोस्तों इस तरह से प्रॉब्लम आ जाए तो इसको बराबर चेक कराएं। तो इसमें ओरिंग में इशू है दोस्तों, ये ओरिंग को जो है हम नया इसमें डालेंगे और आपको लाइव बताएंगे। इसका साउंड जो है हल्का सा वो भी चला जाएगा, और साउंड जाने के बाद हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, हीटिंग वाला इशू ख़त्म हो जाएगा। तो इसको हम नया डालेंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं प्रॉपर तरह से हम क्लीनिंग कर चुके हैं, जहाँ तक साफ़ हुआ दोस्तों इधर साफ़ कर चुके हैं। और इसका मेन प्रॉब्लम है ये ओरिंग का। तो यहाँ पर दिखा दें आपको, ये ओरिंग है इस जगह पे, ये नया ओरिंग है, देख पा रहे होंगे आप। और इस तरह से इसका जो ऊपर का जो हिस्सा है दोस्तों पूरा राउंड होना चाहिए, पूरा गोल रहता है। और ये दब जाता है, पिचक जाता है तो प्रॉब्लम आता है। तो इस तरह से दोस्तों ये नया है और इसको लगाएंगे हम परफेक्ट तरह से। तो उसको लगाने के लिए हल्का सा ग्रीस यहाँ पर यूज करेंगे, इस जगह पे हल्का सा लगाना, एकदम थोड़ा सा, क्योंकि ये हमारा नीचे गिर ना पावे। इस तरह से यहाँ पर देख पा रहे होंगे, और इस ओरिंग को हम लगा देंगे इस जगह पे। इस तरह से देख पा रहे होंगे ये हमारा बैठ चुका है इसके अंदर, और प्रॉपर तरह से इसको बैठा देना है, क्योंकि ये गिरने का चांसेस ज़्यादा रहता है। तो इस तरह से हमारा बैठ चुका है, और उसके बाद हम इस पैनल को लगाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हम बोन को लगा चुके हैं, और इस तरह से इसको हम बैठा लेंगे यहाँ। तो ये चेम्बर लगाने से पहले दोस्तों इस चीज़ में ध्यान देना है, ये हमारा ओरिंग प्रॉपर रहना चाहिए, और ये जो हमारा प्लास्टिक का बूथ होता है ये बूथ प्रॉपर तरह से होना चाहिए। तो लगाने से पहले इसको चेक कर लेना है, और इस तरह से इसको हम लगाएंगे यहाँ। तो यहाँ पर दोस्तों इस पैनल को इस तरह से बैठाना है आराम के साथ, ओरिंग गिरना नहीं चाहिए। अब इस तरह से परफेक्ट तरह से हमारा बैठ चुका है, ये बैठ गया है। और हमारा सारा जो स्क्रू है, जितना भी स्क्रू है सारा को लगाते हैं। और यहाँ पर देख पा रहे हैं इसमें 10 बोल्ट होता है, सारा बोल्ट को हम लगा चुके हैं। और इसी तरह से इसको भी हम इसमें अटैच कर देंगे। जो भी है दोस्तों ये वाला पाइप है, इसको इसमें अटैच करना है इस तरह से। और यहाँ पर हमारा 2 क्लिप है, इसको भी लगा लेना इस तरह से। ये हमारा बैठ चुका है, और ऊपर बैठने के बाद भी इसको दबाए, नहीं तो डैमेज हो सकता है। यहाँ पर लगा चुके हैं, और एक किक को भी लगा लेते हैं यहाँ पर इस तरह से, किक को लगा लेते हैं दोस्तों। और इसका इंजन ऑयल जो है उसको भी डाल देते हैं, और डायरेक्टली गाड़ी आपको स्टार्ट करके बताएं। तो ये सारा हम टाइट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सारा परफेक्ट तरह से हम लगा चुके हैं, किक को भी लगा दिए। और दोस्तों सारा कुछ लगाने के बाद ये पैडल, ये जो हमारा फुटरेस्ट है इसमें ध्यान देना है, क्योंकि हमारा ब्रेक का जो मास्टर सिलेंडर इसी में अटैच रहता है, और एक ही बोल्ट में टाइट रहता है। तो इसको ध्यान से टाइट करना पड़ता है। ये हमारा मुकम्मल तरह से हो चुका है, और गाड़ी को हम स्टार्ट करेंगे, और सेटिंग का भी इसमें क्या रहेगा वो बताएंगे दोस्तों। इसका साउंड कैसा है वो भी सुनाएंगे आप। तो यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे इसको, चाबी को इस तरह से ऑन करेंगे, और इसको सिर्फ स्टार्ट मारेंगे। गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में देख पा रहे हैं, और साउंड एकदम परफेक्ट हो गया, एकदम स्मूथ हो गया है, कोई तरह का साउंड नहीं इसका। सुनने में आ रहा होगा आपको, ज़रा सा भी इसमें आवाज़ नहीं है दोस्तों, परफेक्ट तरह से है। थोड़ा सा इसको सिलेक्ट करेंगे इस तरह से, सुन पा रहे होंगे आप, साउंड हमारा एकदम स्मूथ हो चुका है। दोस्तों इसका हीटिंग का भी इशू था, गाड़ी को ऑफ कर लेते हैं यहाँ पर। गाड़ी ओवर हीट करता था, तो इसका दिक्कत है दोस्तों, हमारा ऑयल प्रॉपर चढ़ नहीं पा रहा था। तो इस तरह से हमारा प्रॉब्लम आ चुका है। तो हमारा हीटिंग का भी इशू जा चुका है, क्योंकि हमारा गाड़ी का जो साउंड है परफेक्ट तरह से हो गया।
तो हीटिंग समझ लो परफेक्ट तरह से चला गया। फिर भी इसको हम चेकआउट करेंगे चला के। तो दोस्तों इस तरह से जो है ये सीख है, ये इस तरह से हम टेक्निकल वीडियो डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक की वीडियो यहीं करते हैं यहीं।